हेलो दोस्तों, अपनी कार का इंजन खुद से खराब कर रहे हो वो भी बिना जाने। देखिए ये 5 कॉमन गलतियां जो डेली करते हो। कोल्ड स्टार्ट पर तुरंत रेस करना, इंजन ऑयल सर्कुलेट नहीं होता है, इंजन घिस जाता है। लगातार लो आरपीएम पे चलाना, कार्बन डिपॉजिट जम जाता है, परफॉर्मेंस गिरती है। फ्यूल टैंक का रिजर्व टैंक चलाना, फ्यूल पंप डैमेज होता है, रिपेयर का खर्चा 10,000 प्लस। हर वक्त क्लच और ब्रेक चलाना, क्लच प्लेट जल्दी खराब होती है। टाइम पे ऑयल और फिल्टर चेंज नहीं करना, इंजन सीज हो सकता है।